ये आप कहाँ से हैं? मैं अलवर राजस्थान से हूँ। देखिए राजस्थान से हैं और इन्होंने राजस्थान से अप डाउन करके ये बोले मेरे पास टाइम नहीं है, ये अपना कोई भी काम करते हो, बोले मेरे पास टाइम नहीं है तो मैं हफ्ते के हफ्ते आ जाऊँगा, ऐसे बोला था ना आपने? घर में कुछ मेरे घर में प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम है घर में। आप करते क्या हैं? मेरा स्कूल यूनिफॉर्म की दुकान है मेरी। अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ तो ज़रूरी है। हाँ। तो बोले मैं दिन के दिन लौट जा करूँगा। तो जैसे अब हमने ट्रीटमेंट दिया है और आपने तो पेमेंट तो आती कर रहा था, क्या उसकी कोई बात नहीं है। तो ये बताइए कि अब हमने ट्रीटमेंट दिया, आपको कैसा लगता है? ट्रीटमेंट लेने के बाद मुझे बहुत हल्का फील हो रहा है। जिस दिन मैं फर्स्ट टाइम मैं यहाँ आया था, उस टाइम मैं यहाँ पे हॉस्पिटल के जस्ट पास आके गाड़ी से उतरा था, क्योंकि मुझे चला नहीं जाता था 10 कदम भी 10 कदम भी नहीं। लेकिन यहाँ से ट्रीटमेंट लेने के बाद मैं जैसे बाहर निकला तो मुझे रिलीफ लगा और मैं चलने के मेरे मेरे अंदर से एक मैं चल सकता हूँ। लेकिन घर जाने के बाद फिर दोबारा आया तो मैं 100 मीटर 500 मीटर 1000 मीटर चलने लगा धीरे धीरे। मैं 4 टाइम आया हूँ, चौथी टाइम आया हूँ इस टाइम। लेकिन अब मेरे कम से कम 70 या 75 अच्छा ये बताइए जैसे आपको क्या ऑपरेशन की बोल रखा था? हाँ, डॉक्टर ने मुझे ऑपरेशन की बोल दिया था। आपने ऑपरेशन नहीं कराया? नहीं करवाया मैंने। वीडियो देख के विश्वास किया कि पहले एक बार ये पैसा और खर्च करके देख ले। सबसे मैंने फर्स्ट टाइम मैं यूट्यूब पे वीडियो देखा था। अच्छा। और यूट्यूब पे वीडियो देखने के बाद ही मैं सीधा यहाँ आ गया। सीधे आई। अच्छा ये बताइए क्या तुम्हें बैठने की उठने की या मतलब नपने की मना किया था? डॉक्टर ने मुझे सारे कामों के लिए मना कर दिया था। अच्छा। ना कोई वर्कआउट करोगे, ना झुकोगे नीचे, ना फिर ज़्यादा टहलोगे भी नहीं, कुछ सबके लिए मना कर। सिर्फ बेड रेस्ट बताया डॉक्टर ने मेरे को। बेड रेस्ट। अब देखना जरा, चल के देखना, कूद के देखना, थोड़ा सा बैठ के देखना। अब मैं कुछ भी कर सकता हूँ, डोल सकता हूँ, घूम सकता हूँ, उठ लेता हूँ, आराम से बैठ लेता हूँ, कोई टेंशन नहीं है, सब कुछ चलता है। किसी तरीके का हम झूठ तो नहीं बुलवा रहे? नहीं, यहाँ पे जो वीडियो में दिखा जाता है वही मिलता है। अच्छा ऐसा तो नहीं है? देखिए आप भी दूसरे कंट्री से हैं, मतलब वो सॉरी दूसरी स्टेट से हैं। तो ये बताइए जैसे आप कुछ लोग ये कहते हैं कि पेमेंट लेकर ट्रीटमेंट सही नहीं देंगे, ऐसा तो ना डॉक्टर साहब हमारा पेमेंट फंस जाएगा या मतलब हम ठीक नहीं हो सकते, क्या उन्हें आप क्या मैसेज देंगे? नहीं, डॉक्टर साहब पेमेंट लेते हैं, पेमेंट लेने के बाद भी वही ट्रीटमेंट देते हैं जो फर्स्ट टाइम देते हैं, वो सारा ट्रीटमेंट वही मिलेगा पेमेंट लेने के बाद। उससे अच्छा कोशिश कर देते हैं हाँ, क्या आप जल्दी से जल्दी ठीक हो? डॉक्टर साहब की कोशिश यही होती है कि पेशेंट जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी ठीक हो। तो आप खुश रहें, कोई भी प्रॉब्लम हो उसके लिए हमें ये मान के दिमाग में डाल लेना कि मेरे वायरल बुखार आया था वो उतर गया। बस सिर्फ ये होता है कि किसी का 1 दिन में उतरता है, किसी के 10 दिन में उतरता है, किसी के महीने में भी उतर जाता है, किसी 3 महीने उतरा, किसी 6 महीने भी लग जाती है। तो ये शरीर पर निर्भर करता है। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ इसमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, तुम्हारी टेंशन के लिए हमें, ठीक है? तो सर बस जैसे चाहो वैसे ट्रीटमेंट देते हैं हम, कोई मना नहीं करते। आप जो क्या मैं रुक के लूँगा, तुम कहो मैं 3 दिन रेगुलर दो तो हम ऐसे भी दे देते हैं। जैसे पेशेंट की मर्जी होती है उस हिसाब से ट्रीटमेंट देते हैं, क्योंकि पेशेंट को हम परेशानी नहीं होने देते। ठीक है, आप खुश रहे और ऐसे हंसते रहे। आज हंसी भी मैंने देखी है कि हंसी आई है तुम्हें आज? हाँ, हंसी आई है। बहुत दिन में आई है। हाँ, खुश रहे।